आई थिंक होली की हमेशा से बहुत सारी स्पेशल मेमोरीज रही हैं यार. मुझे याद है कि हम तीन भाई हैं, तो बचपन में हम एक रात पहले से गुब्बारे बनाना शुरू कर देते थे, बिकॉज वो होता था कि यार, और हम गिनते भी थे कि हमारे इतने गुब्बारे हैं कल सुबह के लिए. झगड़े भी होते थे, तो वो बहुत स्पेशल मेमोरीज बॉन्डिंग की रही हैं हमारी थ्रू आउट. और आई थिंक एक बहुत स्पेशल त्यौहार रहता है, बिकॉज रंगों का त्यौहार है, तो आई थिंक वी एंजॉय इट. मैं फैमिली के साथ कुछ साल मैंने फैमिली के साथ मनाया है, मनाई है होली. उसके बाद पिछले दो सालों से हम पंचनामा की टीम के साथ मना रहे हैं, तो आई थिंक इट्स अ स्पेशल फीलिंग जी. नहीं, बस जो टारगेट मिले वहाँ पड़ जाते थे गुब्बारे. कई बार हमें भी पड़ते थे, कई बार हम भी दूसरों पे फेंकते थे, तो आई थिंक वो बस एक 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 तरीके का मज़ा है, तो बस इन्जॉय करते थे जी. मुझे याद है, नहीं मुझे ये चीज़ का बड़ा मज़ा आता था कि हर साल मम्मी कुछ अलग तरीके की मिठाई बनाती थी, तो कई बार मैं बहुत एक्साइटेड रहता था कि आज इस होली पे क्या बनने वाला है. और रिश्तेदारों के यहाँ से भी मिठाइयाँ रंग वगैरह आते थे, तो हम सब सुबह सुबह वेट करते थे. हमारे जो बड़े थे परिवार के, वो गिफ्ट्स लेके आते थे हमारे लिए, तो हमारे लिए एक एक्सक्यूज़ हो जाता था कि हाँ होली है तो हमें गिफ्ट्स भी मिलेंगे. तो इट्स अ मतलब इट्स अ ग्रेट फीलिंग है. हम लोग कई बार परिवार के साथ शुरुआत में मनाते थे, फिर पूरा दिन होता है होली का, जो आप कुछ घंटे पहले अपने परिवार के साथ पूजा वगैरह भी होती है, फिर वो भी कर लो. तो आई थिंक डेफिनेटली मैं किसी दिन ज़रूर एक इच्छा है कि मैं अमित जी की होली पे जाके उन्हें थोड़ा सा रंग लगाऊं. आई थिंक वो एक मेरे लिए बहुत ही एक हैप्पी फीलिंग होगी. आई थिंक जस्ट हैव अ ग्रेट होली यार. प्ले इट वेरी हैप्पीली एंड प्ले इट सेफ. यूज़ इको फ्रेंडली कलर्स एंड सेव वाटर. आई थिंक हमें दिक्कत है अब पानी की, आगे चल के और होने वाली है. सो जस्ट सेव सम वाटर एंड प्ले इट विद स्वीट्स टू ईच अदर. गिव गिफ्ट्स टू ईच अदर. आई थिंक जस्ट प्ले इट हैप्पीली विद योर फैमिली एंड योर फ्रेंड्स.